لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الصاحب عليه السلام وعجل الله تعالى فرجه الشريف: إنا غير مهملين لمراعاتكم ولا ناسينا بذكركم. صلوات بر محمد وآل. یہ حدیث مبارک جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں نقل کی ہے، ہمارے آقا مولا مالک صاحب سید و سردار بقائے عالم کا سبب حضرت کا یہ فقرہ ہے کہ انا غیر مہملین لمراعاتکم، ہم تمہاری دیکھ ریکھ سے غافل نہیں ہیں، ولا ناسینا بذکرکم، ہم تم کو بھولے نہیں ہیں. ماہ مبارک شعبان تقریباً ختم کے قریب ہے، اور ابھی نیمہ شعبان حضرت کی ولادت کی تاریخ گزری ہے. آج یہ جو دنیا بچی ہوئی ہے وہ انہی کے انفاس قدسیہ کی بنیاد پر ہے، بلکہ دنیا کا وجود بھی انہی حضرات کی بنا پر، دنیا کی بقا بھی. وہ مشہور حدیث ہے قدسی کی کہ اللہ فرماتا ہے: لولاک لما خلقت الافلاک، آپ نہ ہوتے تو میں کچھ خلق نہ کرتا. تو وجود بھی محبت کی بنیاد پر، اور اب روایت کہتی ہے: ولولا الحجہ لساخت الارض، اگر زمین پر حجت خدا کا وجود نہ ہوتا تو یہ زمین ختم ہو چکی ہوتی ہے. اسی کی طرف تو اللہ غریق رحمت کرے. واقعی ہمارے شعراء جو ہیں، ایک روایت بڑی غضب کی ہے: الشعراء تلامیذ الرحمن، شاعر اللہ کے شاگرد ہیں، تلمیز ہیں. تو کبھی کبھی ان شعراء کے اذہان میں وہ باتیں آتی ہیں نا کہ ہم آپ سوچ نہیں سکتے. بلکہ ایک شاعر تو ایسا بھی تاریخ میں گزرا ہے کہ جس کے لیے مولا نے فرمایا ہے کہ اپنے بچوں کو اس کے اشعار یاد کراؤ. کیا ہے وہ؟ علمو، کیا ہے؟ اشعار العبدی، عبدی کے اشعار اپنے بچوں کو یاد دلاؤ، اس لیے کہ اس میں دین ہے. تو بہت بڑا کام ہے یہ، ہمارے عقائد کی ترویج جو ہے. تو ایک طریقہ تو نثر میں ہے، ممبر سے ہم لوگ کرتے ہیں، لیکن اس سے بھی جو ہے وہ سٹیک طریقہ شعراء کے ذریعے ہے. ترویج عقیدہ جتنے اچھے طریقے سے یہ کر سکتے ہیں، عام آدمی یا خطیب نہیں کر سکتا. لیکن ہاں، ترویج بقول مولانا تقی الحیدری صاحب قبلہ علی اللہ مقامہ کے فرماتے تھے، شاعر کا کام ترویج عقیدہ ہے، تاسیس عقیدہ نہیں ہے. صلوات رہا، ترویج کیجئے، بنائیے مت، گڑھیے مت اپنی طرف سے کہ ابو صاحب وہ اب نہیں چل رہا یار، تو کچھ تو کریں. وہ کچھ کرنے کے چکر میں آپ امیر المومنین کو اللہ مت کہیے، ورنہ شیعت تو چھوڑیے، اسلام چلا جائے گا. اور سیدھی سی بات یہ ہے کہ جس چیز کو مولا پسند نہ کریں، ہم اگر اس کو ترویج کرتے ہیں تو یہ محبت نہیں ہے. صلوات بر محمد.
लेकिन अगर अगर वाकई आदमी जो है उस राह पर है, तवज्जो फरमा रहे हैं आप, तो चलना न चलना दूर की बात है। इखलास के साथ अभी कहा है आपने और अभी काम हो गया। एक बहुत, हाँ अभी सुन लीजिए, घूम गई ये बात तो सुन लीजिए। एक बुज़ुर्ग आलिम दीन थे मराजि में, हम लोगों को शरफ़ हासिल है उनके पीछे नमाज़ पढ़ने का, हरम में कुम्मे आयतुल्लाहिल उज़्मा आम मराशी नजफ़ी रिज़वानुल्लाह अलैह। एक दिन ऐसे ही उन्होंने अपने जो है वो घर में कहा, भाई कोई शायर हैं शहरियार नाम के? तो लोगों ने कहा हाँ साहब हैं। कहा मैं मिलना चाहता हूँ उनसे। आप बताइए अगर किसी से मर्जा कहे खुद कि मैं मिलना चाहता हूँ, तो कहने लगे साहब वो तो वहाँ तबरेज़ में रहते हैं, बहुत दूर है। कभी देखो पैगाम पहुँचा उनके पास, अब मर्जा बुला ले तो आदमी उल्टे पांव भागेगा नहीं पाएगा, सर पे पांव रख के। वो साहब जो है वो आ गए, सुबह सुबह दरवाज़ा खटखटाया, खादिम ने कहा कहिए, कहा वो आगा से मिलना है। उनका साहब को कहा बुला लो, आइए आइए शहरियार साहब। अब शहरियार साहब को तो है, मैं तो कभी आगा से मिला नहीं, कभी इनके पास आया नहीं, ये मुझको पहचानते कैसे हैं? नाम लेके पुकारा, कहा आप मुझको कैसे जा, कैसे हमें कहो तुम्हारा कलाम सुना दे। अब उन्होंने उनका कलाम सुना दिया, वो क्या है ना, वो अलिया हुमा या रहमत तुझे आयत, तर्जुमे में मज़ा नहीं आता, तुझे आयती खुदारा, हाँ के बे हमा सिवा फिकंदी हमेशा ये हमारा, दिल अगर खुदा शनासी बुरो खान ये अलीजन। अगर अल्लाह को पहचानना है तो इधर उधर भटकने के बजाय जाके अली का दरवाज़ा खटखटाओ कि बे अली बे खुदा बे अली शनाख्तम मन बे खुदा कसम खुदा रा, इसलिए कि खुदा की कसम खुदा को पहचाना है तो अली के ज़रिए पहचाना है। तो बड़ा ज़बरदस्त कलाम है। हाँ वो क्या है, बुरए गदाय मुस्किन दर खान ये अली जन के नगीन पादशाही देहदस करम का। तो उन्होंने कहा ये अशार कलाम तो है मेरा, मगर अभी कहा है पढ़ा नहीं है। सलावत, ये कमा लिया है ये कलाम। आइए दुल्हा भाई आगे आ जाइए साहब जी। हमसे बना के रखिए, ससुराल में आपके चाहने वाले सब मर चुके हैं, अब हम ही एक हैं कायदे के आदमी। सलावत पर मोहम्मद। तो कहने लगे कि मैंने तो अभी ये कलाम कहीं पढ़ा ही नहीं। भाई कहीं पढ़ दिया, चलिए ये ज़माना नहीं था वीडियो और ये वो, तो कोई जैसे हम लोग वहाँ जाते थे यतीम खाने में 13 रजब की महफिल में डायरियाँ लेकर के, और तेज़ तेज़ अपना लिखा करते थे जब शोरा पढ़ते थे लिख, मगर हमने पढ़ा ही नहीं। आप कैसे कह रहे हैं? क्या बताऊँ कैसे कह रहा हूँ? का जी फरमाइए। का मैंने एक दिन ख्वाब देखा, मस्जिद कूफा है, महफिल है, मुख्तलिफ ज़बान के शुआरा हैं, अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह तशरीफ फरमाए। इश्क करके देखिए, इश्क में बड़ा दम है, इश्क में बड़ी जान है। तो अब वो अपना शोरा आ रहे हैं अपना अपना कलाम, तब तक हजरत ने फरमाइश की अमे हमारे शहरियार को बुलाओ। तब हमने देखा कि तुम मिंबर पर आए और तुमने वही कलाम पढ़ा जो हमने अभी सुनाया है। तो कहने लगे आगा कब की बात है ये? तो उनका मैंने उस दिन उठ के फौरन नोट कर लिया था, फला शबे जुमा रात के इतने बजे। कहने आगा ठीक यही वक्त था जब मैं अपने कमरे में बैठा कलाम कह रहा था। कुछ समझे आप? इखलास अगर है, नारा लगे न लगे, चले न चले, हमारी नीयत साफ है, उधर मकबूल है। सलावत पर मोहम्मद। अच्छा हमने भी अब तक तजर्बा यह कि यार कुछ सोच के कुछ बैठो, वो जो चाहता है घूम जाता है आदमी। तो मैं ये सब थोड़ी पढ़ने का, हमको एक मिसरा पढ़ना था इसी जैल में मरहूम कैस साहब का, तो इधर घूम गए।
हजरत के वजूद मुबारक की वजह से आज इस कायनात का वजूद बाकी है। लव, मैंने हदीस सुनाई ना आपको कि इरशाद होता है लौ लल हुज्जा लसाखतिल अर्द, अगर जमीन पर हुज्जत खुदा का वजूद ना होता जमीन खत्म हो चुकी होती। इसी हदीस को क्या बढ़िया अंदाज से मरहूम कैस जंगी पूरी ने कहा है, कायम को खुदा कायम रखे, कायम से जमाना कायम है। सलावात यीशु है। अरबी में एक मसल है, उहिब्बु सालिहीना वलस्तु मिनहुम, कि नेकों से मोहब्बत तो करता हूँ मगर खुद नेक नहीं हूँ। तो शायरी पे तकरीर तो कर दूंगा घंटे भर की, खुद नहीं कह पाता। समझे, बड़ी मन्नत वन्नत की भाई हरम में जाके कि दो चार शेर कभी कुछ मधे अहले बैत में हो जाए, कुछ जुगाड़ हो जाए, नहीं हो पाता। एक दो हुआ है इधर उधर का जो है वो, लेकिन वो कोई शायरी थोड़ी है। हजरत बस आज दुआ फरमाइए कि अल्लाह तौफीक दे 12:10 तक, यानी अभी 40 मिनट बचा है, आपकी खिदमत में कुछ मैं ऐसा अर्ज कर सकूं जिसमें हमारे इश्क में इजाफा हो। बस, और पूरी दुनिया टिकी हुई है इश्क के ऊपर। इस दीन की उजरत भी इश्क अहले बैत है, और वो भी ऐसा इंसान जिसके मुकाबले में न माँ का प्यार कुछ है, न बाप की मोहब्बत कुछ है, न अजीज़ कुछ है, न अकारिब कुछ हैं। इतना चाहते हैं वो हमको आपको। पहले मैं इसको दो तीन हिस्सों में तकसीम करता हूँ। अजमत का आलम यह है हजरत की कि कोई दौर ऐसा नहीं है रसूलुल्लाह से लेके और 11वें इमाम तक कि जिस दौर में हजरत का हमारे इमाम को याद न किया गया हो। हर दौर में, हत्ता इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने शाम में, इमाम की विलादत बासआदत किस सन में हुई है, नहीं इमाम हमारे इमाम की सन 255 या सन 256, इसीलिए जो है जो 256 के कायल हैं उनका कहना यह है कि हजरत का सन विलादत बनता है नूर। इसीलिए देखते हैं जश्न नूर क्यों कहते हैं, ये नूर की वजह ही है कि नूर के आदाद निकलते हैं 256। हजरत के सन विलादत 256 में हजरत की विलादत हुई है। वाकई करबला कब हुआ है, 61, यानी करबला के कितने साल के बाद, 2 सदी गुजर गए ना, 196 बरस के बाद इमाम की विलादत हुई है। 196 बरस पहले मिंबर पर शाम में इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का जो खुतबा है उसमें भी हमारे इमाम को याद किया गया। अय्युहन्नास उतीना सित्तन व फुद्दिलना बिसबअ, लोगों हमें 6 नेमतें दी गई हैं, हमें 7 फजीलतें दी गई हैं। اعطينا العلم والحلم والشجاعه والسماحه والمروه والمحبه في قلوب المؤمنين, हमको इल्म दिया गया, हमको हिल्म दिया गया, हमको मजद बुजुर्गी दी गई, हमको शुजाअत दी गई, हमारे अंदर मुरुवत रखी, हमारी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाली गई। वफ़द्दलना, अब सुनिए, और हमारी फजीलत यह है कि بأن منا النبي المختار, नबी मुख्तार हम में से, व मिन्ना सिद्दीक, हमारी फजीलत यह है कि सिद्दीक अकबर यानी अली हम में से, व मिन्ना तैयार, हमारी फजीलत यह है कि जाफर तैयार हम में से, व मिन्ना असदुल्लाह व असद रसूल, हमारी फजीलत यह है कि अल्लाह का शेर हम में से, रसूलुल्लाह का शेर हम में से, व मिन्ना सिबता हाज़िहिल उम्मा, हमारी फजीलत यह है कि इस उम्मत के सिबतैन यानी हसन हुसैन हम में से, व मिन्ना महदीयुहा, और हमारी फजीलत यह है। अब इससे बढ़ के क्या हो सकता है कि जहां जद ये कह दे हमारी फजीलत यह है कि इस उम्मत का मेहदी हम में से है। एक चीज देखिए, कुछ चीजें वो होती हैं जो किताब में आपको बिल्कुल वाज़ह तौर पर नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप उसमें से इस्तेखराज करना चाहिएगा तो आपको महसूस होगा कि शायद ये वजह हो। मैंने अर्ज किया कि हर दौर में
हजरत का बोलिए तस्करा रहा है। इतना जिक्र हुआ, इतना जिक्र हुआ कि शायद, मैं किताब की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो सवाल है उससे ऐसा महसूस होता है कि पब्लिक के दिमाग में शायद ये बात आ गई, इतना जिक्र हुआ है कि लगता है हाँ कहीं हम लोग आम पब्लिक नहीं मिल पा रहे हैं, शायद इमाम लोग मिलते हों इनसे। तो एक शख्स आता है छठे इमाम की बारगाह में, हाँ, कहता है आपने उनको देखा है, इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि से वो आदमी कहता आपने उनको देखा है। हजरत का जवाब जो है, फरमाते हैं लौ रअइतुहु लखदमतुह, अगर मैं उनको देख लेता तो मैं उनकी खिदमत में लग जाता जद हो करके। ये 3 साल कुछ महीना अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत रही, 6 महीना इमाम हसन, लेकिन उसमें भी कोई बहुत हाव भाव दुनियावी एतबार से नहीं, सूखी रोटी खा रहे हैं, चटाई पर बैठ रहे हैं, अपने हाथ से चले जा रहे हैं, रोटियां बांट रहे हैं आम आदमी की तरह से। ये तो इख्तदार के बाद, खिलाफत के बाद, बकिया इमाम हुसैन से लेकर के और 11वें इमाम तक कैद में जिंदगियां गुजरी हैं, है ना, आम इंसान से भी नीचे के स्तर पर जिंदगी गुजरी है, तो लोगों को बहुत ज्यादा वो नहीं हुआ। अचानक जो है वो 8वें इमाम के जमाने में वली अहदी का मैटर आ गया। हजरत ने वो वली अहदी नहीं पढ़ना है मुझको, लेकिन मसाले की बुनियाद के ऊपर जबरदस्ती की वजह से हजरत ने उसको कबूल कर लिया। अब जो कबूल किया तो मामून की हुकूमत है, तो हुकूमत ने कुछ दरबान रख दिए, कुछ हाजिब रख दिए, कुछ पूछ के जाइए और इजाजत पहले लीजिए, थोड़ा सा दुनियावी एतबार से। इतना ज्यादा शुरू से पब्लिक सुनती आ रही है, वो आएंगे तो ये होगा, आएंगे तो ये होगा, तो लोगों को कुछ को शक हुआ, यार यही तो नहीं है, सलवात पढ़िए, ये हदीस सुनिए, यही तो नहीं है। तो एक शख्स आता है 8वें इमाम की बारगाह में, कहता है अंत साहेबुल अम्र, आप साहेब अम्र हैं। बोलिए क्या जवाब दें सर, यस या नो? नो कह नहीं सकते, इसलिए कि हर इमाम अपने जमाने में हाँ सिर्फ कह नहीं सकते, इसलिए कि सवाल करने वाले की नीयत समझ रहे हैं कि उसका मतलब क्या है साहेबुल अम्र से। आगे कहता है अंत साहेबुल अम्र, आप साहेब अम्र हैं। फरमाया हाँ नाम, मगर वो वाला नहीं हूं जिसको समझ के तुम पूछ रहे हो, मैं वो वाला नहीं हूं। वह कई फाकून जालिक, मैं कैसे हो सकता हूं कि मेरा जिस्म देख रहे हो, मेरी कमजोरी देख रहे हो। अब हजरत ने फरमाया वक्त नहीं है, वरना एक एक चीज पर रुकने के लायक था। फरमाते हैं जब वो आएंगे ना, यकून माहू असा मूसा, उनके साथ मूसा का असा होगा। स्मार्टफोन तो सब यूज करते हैं, स्मार्ट डंडा किसी ने नहीं देखा होगा आज तक, सलावत पर मोहम्मद, स्मार्टफोन सबके पास है। लेकिन इस स्मार्टफोन में भी आपको स्क्रीन टच करना पड़ेगी, है ना, या गूगल पर सर्च में बोलना पड़ेगा, यूट्यूब पर। गांव देहात में ऐसी भी औरतें बेचारी हैं कि जिनको नहीं आता मोबाइल चलाना, लड़कों ने सिखा दिया, वो अपना मोबाइल वो खोल लिया, मौलाना वसी हसन, वो सुन रही है। तो ये स्मार्ट का काम है, स्मार्टफोन चाहे जितना स्मार्ट हो गया हो वो आपका दिमाग नहीं पढ़ पा रहा है, अभी भी आपको टच करना पड़ेगा। लेकिन ये मूसा का ऐसा जानते हैं कितना स्मार्ट था, सलावत पर मोहम्मद, स्मार्ट ऐसा होगा। आपका वक्त नहीं लूंगा मैं, तो यकून माहू असा मूसा, ये मूसा का ऐसा दुनिया की कोई शाख नहीं थी, शजरे तूबा की शाख है ये, तो थोड़ा सा इन्होंने दवा इलाज कर दिया तो कुछ बेहतर हो गया, किताब आजकल नहीं लेके बैठ रहे, लेकिन भूल जाते हैं, तो बड़ा अच्छा नाम भी है उस असाए मूसा का, मगर वो नाम भूल गए। शजरे तूबा की शाख, बड़े बड़े कारनामे उसके हैं। उसमें एक ये भी है, भूख लग गई, असा रखा, इरादा किया, जो खाने का दिल है
वो फौरन निकल आएगा। यह स्मार्ट असा इकून माहू असा मूसा, जब वो आएंगे तो उनके साथ मूसा का असा होगा। वह खातम सुलेमान, सुलेमान की यूसुफ का पैराहन होगा। वो भी बड़ा कमाल का है, जिस साइज का मासूम पहन लेगा उसको फिट आएगा। ये कमाल था यूसुफ का। सलावात दर मोहम्मद। अब सुनिए आप, दरे खैबर का वजन कितना है? नहीं मैंने पढ़ा, फैक्ट ये है। देखिए आदमी फेंकने से ऊंचा नहीं होगा, अपनी औकात में रहो, अल्लाह खुद जो औकात से ज्यादा देता है। और ये मेरा जुमला थोड़ी है, ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का है, दुआए मुबारक है कुमैल में। कम मिन सना इन जमील लस्तु अहलन लहू नशरता, पालने वाले कितनी तारीफें ऐसी हैं जिसका मैं मुस्तहक नहीं हूँ, तूने फैला रखी है। तो जो बगैर इस्तेहकाक के देता है, अब वहाँ तुम अपनी वाहवाही के चक्कर में फेंकना शुरू करोगे तो फिर उसको जब बुरा लगेगा ऐसा पटकेगा, बस यसन कोई सलाम करने वाला नहीं मिलेगा। सलावात दर मोहम्मद जी। तो मैंने नहीं पढ़ा है, हमारा जो गांव है उससे मिली जो मार्केट है शाहगंज, वहाँ एक डॉक्टर साहब हैं, मुतालिया बहुत करते हैं, डिस्पेंसरी पे कम बैठते हैं मुतालिया ज़्यादा करते हैं। तो ये सब इनके रिश्तेदार हैं डॉक्टर अबरार साहब। तो एक दिन ऐसे ही बात निकली तो कहने लगे मेरे पास किताब है, बहुत पढ़ते हैं माशाल्लाह, मुहद्दिसे देहलवी की कोई किताब उनके पास है, उन्होंने पढ़ा मुझसे नकल किया कि मुहद्दिसे देहलवी कहते हैं दरे खैबर का वजन 320 कुंटल। कितना हुआ? 32। कि जितने हम लोग हैं मिल के हिला सकते हैं उसको, मौला ने क्या किया? दो उंगलियां है ना, फिर हाथ पर, फिर क्या हुआ? पूरी फौज गुजर गई। आलम यह है कि किसी की निगाह अली के हाथ से हटी नहीं रही है, ऐसे ही होगी। कहा तुम तो ऐसा पढ़ते मालूम था वहां खड़े थे। मैंने कहा खड़े का फिर? मैंने कहा अगला फिकरा बता रहा है कि निगाह हट नहीं रही हाथ से कैसे। मैंने कहा जब लोगों ने देखा तो कहने या रसूल अल्लाह अली को देखिए। हजरत ने कहा मियाँ हाथ क्या देख रहे हो, पैर देखो। इसका मतलब यह है अमीरुल मोमिनीन की शुजाअत। अब अपने इमाम की सुनिए। कलकत्ते गए हैं आप? कलकत्ते में कंपनी बाग है एक, बहुत पहले 20-25 साल पहले गए थे, और मेरे ख्याल में पूरा मिला के होगा और बड़ा, बिस्वे में नहीं बीघे में एक पेड़ है। वहां लिखा हुआ है सर असली जड़ बताने वाले को 2000 का इनाम, शाखों से निकल निकल जमीन पे सब मोटे वो बहुत बड़ा। तो ये तो एक हिंदुस्तान का पेड़ है, अफ्रीका के जंगलों में अमेज़न के जंगलों में कैसे बड़े बड़े दरख्त होंगे। अब सुनिए अपने इमाम की कुव्वत। उसने कहा आप साहिब अम्र है? कहा हाँ। वो वाला नहीं हूं जिसको समझ के तुम पूछ रहे हो, मैं कैसे हो सकता हूं। हमें वो जब आएंगे तो उनके साथ मूसा का असा होगा और सुलेमान की अंगूठी होगी और यूसुफ का, उसके बाद फरमाया और सुनो जब वो आएंगे लो मद यदहु इला अअज़म शजरतिन अलल अर्द लकलाहा, जमीन के अजीम तरीन दरख्त की तरफ हाथ बढ़ा दे जड़ समेत उखड़ता नजर आए। सलावात। ये इमाम की हाल है। तो आप हजरात पढ़े लिखे लोग हैं जो है वो, इस वक्त जो है वो दुनिया में इंसान ने अपने जहन का अक्ल का कई फीसद इस्तेमाल कर लिया है। तो बताते हैं, बता नहीं मैं, मुझे नहीं मालूम, मैं जो बताया गया 6 या 7, कोई 6 कहता है कोई ऐसे ही ना सर। रिवायत कहती है जब हजरत तशरीफ लाएंगे, अच्छा 6% में हाल क्या है, चाँद पर पहुँच गए है ना, 6% का हाल क्या है कि साहब 2 घंटे में बम्बई पहुंच गए, 6% में हवाओं में उड़ रहे हैं। रिवायत कहती है जब हजरत तशरीफ लाएंगे जिसको चाहेंगे, इधर आओ जी, हाथ फेरेंगे अक्ल कामिल हो जाएगी। जब 6% पे तरक्की का हाल ये है तो जहां अक्ल कामिल होगी, इसलिए रिवायत में कही है कि उस वक्त इतनी तरक्की हो चुकी होगी हजरत के जहूर के बाद कि बाकायदा हवाओं में बस्तियां बन चुकी होंगी आसमानों पर। सलावात पर मोहम्मद।
आसमानों पर बस्तियां होंगी। आप जा रहे हैं इस सैयारे पे, उस सैयारे मान लो बंबई जा रहे हैं इंशाल्लाह, सलावत दर मोहम्मद। ये तो हो गया, बस वक्त नहीं है, काश 10-15 मिनट भी और होता। यहाँ तक आ गए आप तो, हम और ये एक ही क्लास में पढ़ते थे, मसलन हाई स्कूल एक साथ किया, इंटरमीडिएट एक साथ किया, हाँ पीजी तक साथ रहे। ये अपना जो है बैठे बैठे साहब आईएस हो गए, तो आज माशाल्लाह डीएम हैं। हम के सारे साथ कुछ हादसा हुआ, कुछ नेतागिरी रही, कुछ ये वो, एक आध दो जगह यूं यूं नौकरी वोकरी की, फिर जो है वो नहीं हो पाया, तो असद अब्बास साहब ने बेचारों ने मदद कर दी, 1,00,000 रुपए दिला दी, दे क्या दिए वो, एक रक्षा दिला दिया। तो अब वसी हसन साहब रक्षा चला रहे हैं, और जिगरी दोस्त बचपने का डीएम हो चुका है। ऐसा होता नहीं होता सर, अब डीएम साहब पहचान नहीं रहे, पहचानते हैं कि हमारा बचपने का दोस्त है, तो भाई भाई को नहीं पहचानता, ज़रा सा डिफरेंस हो जाए, है ना, ख़ानदान ख़ानदान को नहीं पहचानता, दोस्त दोस्त को नहीं पहचानता, थोड़ा सा दुनियावी एतबार से फ़र्क आ जाए, कुजा हमारा मौला और कुजा हम लोग हैं, कोई औकात है, लेकिन इसके बावजूद खुदा की बारगाह में हमारे गुनाहों का इकरार करते हैं और जिम्मेदार अपने को बताते हैं। वो सुनिए सलावत बर मोहम्मद, क्या है मेरा मौला मरहूम सैयद इब्ने ताऊस रिज़वानुल्लाह अलैह, फरमाते हैं हजरत को सरदाब में आपके लिए हमारे लिए दुआ करते सुना गया, जहाँ हजरत ने फरमाया खुदा शियातुना खुलिकु मिन शुआई अनवारना व फाज़िल क़ीनतना, खुदा हमारे शिया हमारे नूर की किरणों से पैदा हुए, हमारी फाज़िल क़ीनत से पैदा हुए। अब जुमला सुनिए, बाप औलाद को आग कर देता, भैया वसी हसन से हमसे मतलब नहीं है, हम बाप वाप नहीं है, है ना, शौहर से बीवी तलाक ले लेती, भैया ये गुंडे बदमाश के साथ हम नहीं रह सकते, तो हमारे अंदर इतनी आबरू है कि हमारा बाप हमसे अलग हो जाए, हमारा भाई अलग हो जाए, हाँ बीवी अलग हो जाए, इतनी इज्जत हम लोगों अपनी महसूस करते हैं। इमाम के पास आबरू नहीं है, हाँ इमाम के पास इज्जत, अगर हम कह सकते हैं निकल जाओ मेरे घर से, मैंने आग कर दिया तुमको, मैं अपनी औलाद नहीं समझता, तो क्या इमाम को हक नहीं है कहने का कि मैं तुम जैसे चोरों का इमाम नहीं हूं, मैं तुम जैसे बदमाशों का इमाम नहीं हूं। और अगर हजरत कह दें तो हैं कहां हम लोग, ना दुनिया ना, लेकिन उल्टा सुनिए, पालने वाले हमारे शिया हमारे नूर के किरणों से पैदा हुए, फाज़िलत कद फालू ज़ुनूबन कसीरा, इन्होंने बहुत गुनाह किया है। हम नहीं कहते मसलन के मतलब ये शायद क्या हमारे शिया बहुत बढ़िया लोग हैं, बड़े परहेजगार हैं, कद फालू ज़ुनूबन, ज़ुनूब प्लूरल है ज़म्ब यानी गुनाह, कसीर तो आप समझते ही हैं, कद फालू ज़ुनूबन कसीरा, बहुत गुनाह किया है, मगर क्यों, इत्तिकालन अला हुब्बिना व विलायतना, हमारी मोहब्बत हमारी विलायत पर इनको भरोसा हो गया था, है कोई गुनाह हम करें और वो अपने जिम्मे ले ले। उसके बाद सुनी है खुदा, इनके गुनाह की दो किस्में हैं, या तेरे और इनके दरमियान हैं, इनका ना ज़ुनूबहुम बैनक व बैनहुम फस्फह अनहुम लक़द या फ़कद रदीना, खुदा अगर इनका गुनाह तेरे और इनके बीच है, खुदा इनको माफ़ कर दे, हम इनसे राजी हैं, हम इनसे खुश हैं। वह इनका न दुनूब हम बई न हम, और अगर इनका आपस का मामला है ना, हमने इनको बुरा भला कहा है, हमने इनका हक मार लिया, हमने इनको, तब इमाम ने नहीं कहा कि अल्लाह माफ़ कर दे, लेकिन दुआ तब भी की है, तब कहते हैं खुदा वह इनका न दुनूब हम बई न हम, अगर इनका आपस का मैटर है, खुदा इनको तौफीक दे दे एक दूसरे को माफ कर दे। हो गई, एक सवाल का जवाब दे दीजिए, व्हाट्स योर नेम सर, है इमाम की दुआ रद्द हो सकती है,
नहीं ना, इमाम की दुआ क्या है? अगर इनका आपसी मामला है, इनको तौफीक दे दे एक दूसरे को, बोलिए माफ़ कर दें। कहीं ऐसे ही बात निकल रही थी कि हमारे जलाली वाले जो हैं, देखिए नाम निकल गया, हाँ उन भाई कह यार सब ऐसे ही हैं, सब फेंकू फाकू, ये वसी हसन साहब क्या पता है कहाँ से रट के आते हैं, अब तक बड़े मजमे में हमने सुन लिया, इनको पता चला, कहने यार वो ऐसे ही मजाक कर रहा था, निकल गया, चलो ज़रा बात करो वसी साहब से। भाई कहने लगे ओन भाई बेचारे शर्मिंदा हैं, छोड़िए जाने दीजिए। मैंने क्या छोड़िए जाने दीजिए, शर्मिंदा है क्या मतलब, भरे मजमे मेरी बेइज्जती की है, अरे छोड़, मर जाऊंगा, माफ नहीं कर सकता इनको। ये हमारे समाज में चल रहा है कि नहीं चल रहा है, बोलिए। तो इमाम की तो दुआ ये है ना कि इनको एक दूसरे को माफ करने की तौफीक दे। और 10 आदमी समझा रहे हैं वसी हसन को, वसी हसन क्यों नहीं माफ करने को तैयार है, है हिम्मत? कहिए कि इमाम की दुआ रिजेक्ट हो गई। हाँ हाँ, ऐसे गुनाह हैं जिससे दुआ कबूल नहीं होती, लेकिन वो पब्लिक का है। अल्लाहुम्मा अग़फिर लिय ज़ुनूब अल्लती तहबिसु दुआ, दुआ कुमैल में, खुदा हमारे उन गुनाहों को बख्श दे जो दुआओं को कबूल नहीं होने देते। लेकिन क्या माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह इमाम के साथ ऐसा होगा? तो ये हिम्मत तो हमारी आपकी नहीं है किसी की, कि हम कह दें माज़ल्लाह इमाम की दुआ नहीं कबूल हुई। तो फिर ये क्या कर रहे हैं वसी साहब? शुरफा कह रहे हैं जाने दो मौली साहब, मौली साहब का ना, मर जाऊंगा, माफ नहीं करूंगा। क्या हुआ, इमाम की दुआ रद्द हो गई? ये तो हो नहीं सकता। एक ही सवाल बचा है, तब मौली साहब सुन लो वसी हसन, तुम वो शिया ही नहीं हो जिसके बारे में इमाम ने दुआ की है। समझ में आया? अमामा पहनना शियत की अलामत नहीं है, कबा पहनना शियत की अलामत नहीं है। अगर हम एक दूसरे को माफ करने का जज्बा नहीं रख पा रहे हैं तो तय है कि हम वो शिया नहीं हैं जिसके हक में इमाम ने दुआ की है। खुदा, शाबान का महीना है, इमाम का महीना है, खुदा हमको तौफीक दे दे कि इन शैतानी वसवसों से निकल के हम उस राह पर चल सकें जिस राह पर पहले वह। एक चीज़ और सुनाएं, कितना है, हाँ 20 मिनट है, एक चीज़ और सुनाएं अपने इमाम की। अहले बैत जानते हैं क्या है? मज़हरे सिफात खुदा। देखो, खुदा होना तो कुफ्र है, सीधी सीधी बात है। और ये भी नोट कर लीजिए कि अमीरुल मोमिनीन के अगेंस्ट जा करके हम आप मुहिब नहीं कहलाएंगे। नुसैरियों की निगाहों का कुछ कसूर नहीं। आप कौन है क्लीन चिट देने वाले भाई? आप हैं कौन क्लीन चिट देने वाले? नहीं, नुसैरी ठीक है। सवाल यहां है, समझ गए आप, कि क्या वाकयन अमीरुल मोमिनीन ने उनको कह दिया था कि तो चलो तुम्हारी गलती नहीं है? अगर अली नुसैरियों से खुश रहे हों, बिस्मिल्लाह हम आप भी खुश हो जाएं। लेकिन अगर अली नुसैरियों को सजा दे रहे हो और हम तारीफ कर रहे हो, तो ये मोहब्बत है या अमीरुल मोमिनीन के अगेंस्ट जाना है? सलावात पर मोहम्मद वा। खुद से अकीदा, मैंने कहा ना हम लोगों का काम तरवीज अकीदा है, खास करके शुआरा इकराम का काम तरवीज अकीदा है, अकीदा गढ़ना हमारा काम। हमारे गांव की बात है, तो एक दिन एक लड़का आया, कहने लगा अम्मी ने पूछा है अंगूर पे नज़र हो सकती है? ये बिल्कुल नया सवाल था हमारे लिए, किसी किताब में नहीं मिलेगा। मैंने कहा ये सवाल कहाँ से आया? अल्लाह कभी भी मदद करता है। मैंने कहा ओहो, ये खातून वहाँ से चली हैं कि चूंकि इमाम को अब समझ आ गई। मैंने कहा यार जवाब क्या दें? अच्छा, जवाब में भी होशियारी ज़रूरी है कि सामने वाले को ठेस ना लगने पाए, उसका जो है वो मजरूह ना होने पाए, और सही बात भी समझा दीजिए। तब कमाल तबलीग करना नहीं है, कमाल देखिए बात वही कही है, शेख सादी ने लिखा है ना उसमें गुलिस्ता में, कि जाफ एक बादशाह ने ख्वाब देखा सारे दांत गिर गए। उसने कहा भाई कोई ताबीर वाला बताओ। एक ताबीर देने वाला आया, कहने भाई क्या ताबीर है?
कहा साहब आपके सारे लोग आपके सामने मर जाएंगे, दांत गिर जाएंगे सर, हड़ाओ इसको, दूसरा आदमी लाओ। दूसरा आया, उसने वही बात कही, भाई ख्वाब देखा सारे दांत गिर गए, क्या तादीर है? कहा हुजूर अली जा की उम्र सबसे तूलानी होगी। तो कहने का भी हुनर जरूरी है। सलावात पर मोहम्मद। हम चकरा गए कि यार ये गांव की खातून बेचारी एक स्कूल गई नहीं है, अकीदत से भरपूर हैं, इनसे हम कैसे क्या कहें। तो अल्लाह ने दिमाग में डाल दिया, मैंने कहा जाओ अम्मी से कह देना कि अगर इमाम के बाद इमाम की औलाद ने अंगूर खाना छोड़ दिया हो तो नज़र नहीं हो सकती, और अगर खाते हो तो हम इमाम की औलाद से बढ़ के तो नहीं है। सलावात पर मोहम्मद। तो एक अहले बैत अलैहिस्सलाम मज़हर सिफात इलाही हैं। अल्लाह के सिफात में एक सिफत है उसका रहीम होना, गफ्फार होना। बड़े से बड़ी बदमाशी कर दो कोई बात नहीं है, है ना। इसे पूरी मजलिस से पढ़ चुका हूं मैं। कुरान कहता है कि मेरे हबीब कह दीजिए जिन्होंने गुनाह की वजह से अपने नफ्सों पे जुल्म किया, टेंशन ना लें, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीया, अल्लाह सारा गुनाह माफ कर देगा। कुरान कहता है इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछे कहिए मैं बहुत करीब हूँ, सुनता हूँ दुआ करने वालों की दुआओं को, उसे कहिए मुझे पुकारा करो। अत्ताएबो मिनज़ ज़म्ब कमन ला ज़म्ब ला, हदीस कहती है तौबा करने वाला जस्ट लाइक उसने गुनाह किया ही नहीं है। इन्नल्लाह युहिब्बु शाबत ताएब, अल्लाह तौबा करने वाले जवानों से मोहब्बत करता है। ये खुदा की चीज़ है। 40 लोग किसी के जनाजे पे खड़े होकर कह दें अल्लाह मैं कुछ नहीं जानता इनके बारे में इल्ला खैरा, अल्लाह कहता कद अजस्तु शहादतकुम, जाओ तुम्हारी गवाही कबूल। खुदा का आलम यह है। सेम वही चीज़ रसूलुल्लाह के अंदर है। अब एक एक चीज़ पर रुकना तो भी लंबा हो जाएगा ना। सेम वही चीज़ रसूलुल्लाह के अंदर है। हज़ार बदमाशी है या रसूलुल्लाह, कोई बात नहीं। अमीरुल मोमिनीन, हाँ, जिस आदमी ने ज़रबत लगाई शहीद किया उसके भैया शरबत पिला दो उसे, ये कहीं मिलेगा दुनिया में नहीं मिलेगा। आदमी आके इमाम हसन ने गाली बकरा है, भूखे हो सवारी नहीं है, हा? एक आदमी जो है वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम को उल्टा पलटा बकरा था, हजरत ने सुना ही नहीं, कहता या कहानी आप ही को कह रहा हूं, हजरत ने कहा कि मैं तुम्ही को अवॉइड कर रहा हूं। और हद उस वक्त हो गई कि जो आदमी घेर के इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैह को करबला लाया, हाँ घेर के, मामूली जुर्म नहीं है। और जब वो आ गया साहेब, कलेजे से लगा के क़यामत तक के लिए अलैहिस्सलाम बना दिया। ये पूरे ख़ानदान का मिजाज है। वही तो हमारे इमाम का भी है। बस आखिरी बात सलावात, वही तो हमारे इमाम का है। गांव था कोई, देखिए मन कान लिल्लाह कान अल्लाहुल्लाह, ये बहुत मशहूर बात है, जो अल्लाह के लिए हो अल्लाह उसका हो जाता है। तो एक कोई मौली साहब थे किसी गांव में दूर दराज, नमाज पढ़ाते थे बेचारे बस गांव में, मगर ऐसा मुखलिस कि अल्लाह ने उनका इश्क डाल दिया था बस्ती वालों के अंदर। मर गए, बहुत स्पीड से गुजर रहा हूँ, मर गए। अब साहब मालूम ये होता है कि बस्ती का बाप मर गया है, कोई यहां टेक लगा के रो रहा है, कोई वहां गिरिया कर रहा है, एक हंगामा। बहरहाल दफन वफन हुए, 4-6-10 दिन जो भी गुजरा, तो फिर जो गांव के सरबराउदा अफराद थे बैठे कि भाई अब क्या होगा, मौलवी साहब चले गए, मस्जिद का क्या होगा, मस्जिद की रौनक बाकी रहना चाहिए। तब तक उसी में, अब वो मौलवी साहब का नाम भूल गया हूँ मैं, यहिया याद है, तो एक यहिया साहब थे उसी मजमे में, उन्होंने कहा कि तो क्या हुआ, शेख हसन तो है मरहूम का लड़का। तो किसी ने कहा कि यार वो क्या नमाज पढ़ाएगा लौंडा, एक दिन तो जो है वो नाज़मिया सुल्तानिया मिर्ज़ा आलिम साहब कहीं गया नहीं। कह लगे भाई नहीं गया ठीक है, मगर 20-21 साल इतने बड़े आलिम के साथ रहा है तो कुछ तो असर आएगा ही। तो एक तीसरे साहब बोले अरे वो खुद भी कबूल करेंगे। यहिया साहब ने कहा वो चाबी मेरे पास है, कबूल अच्छी तरह करेंगे। कहा वो कैसे? कह ले ये मेरी लड़की से शादी करना चाहता है। देखिए इनके पीछे भी क्या राज है।
तो हम अभी तक तैयार नहीं थे, लेकिन इस शर्त पे हम तैयार हो जाएंगे तो नमाज पढ़ाओ, हम शादी कर देंगे। अच्छा, इनके भी दिमाग में आएंगे अब तो मौली साहब मर गए, यही रईस हैं, तो चलो कर दो। खैर, सब सारे मस्जिद वाले पहुंच गए शेख हसन के घर, बड़ी शरीफ आदमी जी। अरे मौली साहब का जो अल्लाह आपको सब्र दे बेटा, ये अल्लाह मगफरत करे ये वो। अच्छा, तो हम लोग आए इसलिए हैं कि भैया वो मस्जिद तो खाली नहीं रह सकती ना, तो अब शाम से तुम ही आओ। क्या मैं? अरे मैं कभी गया नहीं इधर से, मतलब मेरी लाइन नहीं है वो। कहने हो जाएगी धीरे धीरे धीरे, जो है वो मछली तालाब में जाती है वो तैरना सीख जाती है। वो हमारे जिस हॉस्टल में रहते थे कुंभ में, तो पता नहीं बेचारे जिंदा है मर गए, बड़ा मोमिन आदमी थे मशहदी अब्बास। तो हमारे एक रूम पार्टनर थे मरहूम शहीद, क्या नाम है, तकवी। तो वो बगल की मस्जिद में तकरीर किया करता था। वो वही बॉर्डर पे गए, शहीद हो गए। तो मस्जिद वाले आए हमारे हॉस्टल में कि यार कोई लड़का और बताओ। तो उसने मुझको कह दिया, वो हिंदी है, शेख हसन ले जाओ। हम आए, कह ले जाओ। मैंने कहा यार हम क्या फारसी में तकरीर कर पाएंगे। कह ले बेटा मछली तालाब में जाएगी खुद ही तैरना सीख जाएगी। और पट्टे ने चढ़ा दिया मुझको, धीरे धीरे मैं परमानेंट खतीब हो गया वहाँ का। तो धीरे धीरे सीख जाता है आदमी। और तब तक अल्लाहुम्मा जैसे होता है तरीका, हो यहिया खां उठे गए अलमारी खोला और जनाब का मामा लाए, अल्लाहुम्मा हो गया। शाम को इंतजार करेंगे मस्जिद में। अजब, इतना पब्लिक खुद ही पीछे पड़ी है तो हम क्या बेवकूफ हैं, है? ये पहुंच गए शाम को, तब खुश भी आ रहा है तो ज़कात भी आ रही है, बढ़िया बढ़िया दावतें भी आ रही। तो इन्होंने भी सोचा यार ठीक है, मामला चल रहा है, मसला कुछ नहीं आता, नमाज तिलावत कुछ नहीं आती। एक दिन, अब 12 साल तक इस बंदे खुदा ने नमाज पढ़ाई, सुन लीजिए, और तमाम 12 बरस तक शेख हसन ने बाप की जगह नमाज पढ़ाई और पूरे जो है वो गांव के आका मौला हो गए। एक दिन अब घर से जाने लगे तो आईना आईना देखा, चंद बाल सफेद। एक झटका लगा, आज आप बहुत मोमिन हैं ना, किसी गुनाहगार को देख के उसको हकीर मत समझिए, कब हमको शैतान बर्बाद कर दे और वो तौबा करके और बन जाए। नहीं आऊँगा। फिर चार लोग समझा देते हैं, अरे यार छोड़ो, कम से कम 31 मार्च तक निकालो। फैसला बहुत आसान है, ये सब किस्से पढ़ते हैं तब समझ में आता है कि वो क्या थे जिन्होंने ये फैसला लिया है। आगे कुछ होगा देखा जाएगा। आए मस्जिद, बजाय मेहराब में जाने के साइड में, पब्लिक समझिए कुछ हो गया आज, खड़े हुए। देखिए साहब, 12 साल से मैं नमाज पढ़ा रहा हूँ और अच्छी तरह आप जानते हैं कि मैंने मदरसे का मुँह नहीं देखा है और मैं कुछ जानता वानता नहीं। आप लोगों का इसरार था, मेरी जवानी थी, खड़ा हो गया, लेकिन अब इससे ज़्यादा मैं आपके दीन से खिलवाड़ जो होना था हो चुका। 12 साल की जितनी लोगों ने, आसान काम नहीं है, पढ़ देना बहुत आसान है, 12 साल जिन लोगों ने मेरे पीछे नमाज पढ़ी, भैया कोई गारंटी नहीं है, अपनी अपनी नमाज फिर से पढ़ लो। मसला वसला जो बताया है इत्तेफाक सही निकल गया हो तो निकल गया हो, जो मुंह में आया बका है, वो असला मसला मुझको नहीं आता। अच्छा एक बात और बताएं, चापलूसों से बचिए। हम सही होना चाहते हैं, ये नहीं होने दे रहे, चढ़ा चढ़ा के खड़े हो गए यहिया खां। सुभान अल्लाह सुभान, कैसा घुमाया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाल मरहूम का असर तो आना ही था, औलाद है उनकी। वो TMT के जरिए से एक जो है वो टेस्ट होता है हर साल, जानते होंगे आप हजरात, टैलेंट जो है वो जानने के लिए, टैलेंट सर्च बोलते हैं उसको। तो वो उस पर ऑनलाइन फॉर्म भरा जा रहा है, 20 मार्च है ना उस, 20 मार्च उसकी आखिरी डेट है। जो बच्चे 4th क्लास से लेके 11th तक के हैं, कम से कम खुद के जानने के लिए, माँ बाप को समझने के लिए कि मेरा बच्चा कहाँ जा रहा है, उस फार्म को भरवाइए और उस टेस्ट में शिरकत करवाइए। लखनऊ में भी होगा, हमारे यहाँ फैज़ाबाद में भी माशाल्लाह करते हैं, जो है वहीं हमारे स्कूल में, अब 30 जगहों पर इनका सेंटर होगा। तो प्लीज़ जो मौजूद हैं, जो नहीं है उनको मोटिवेट करें कि भैया जाओ, अपने को तो परखो क्या हो। सलावत बर मोहम्मद वाल।
बेचारे टहल रहे यार, अगर पढ़े लिखे होते तो ये दिन अभी से पढ़ लो। अब खुद ही से सवाल जवाब कर रहे हैं, 34 साल की एज हो गई है, क्या पढ़ेंगे और कौन पढ़ाएगा। तब तक देखा एक आदमी टहलता हुआ, क्या भाई साहब बड़े टेंशन में लिख रहे हैं आप, खैरियत तो? पूरा किस्सा सुना दिया। अब वही समझ में नहीं आ रहा क्या करते, पढ़ो। कल हम सोच तो हम भी रहे मगर अब इस उम्र में कहाँ पढ़ें, क्या पढ़ें, कौन पढ़ाएगा। पढ़ोगे और पढ़ो, चलो हम चल रहे हैं तेहरान, चलोगे? चलो हमारे साथ चलो, हम तुमको बताते हैं कहाँ पढ़ना। ले चले गए, कहने लगे ये जानते हो यहाँ आयतुल्ला किरमानशाही उनका घर है, जाओ दरवाज़ा खटखटाओ, निकलेंगे उनसे कह देना हॉस्टल के 9 नंबर की चाबी दे दें, उसके बाद उनसे कह देना पढ़ा दें शरह अमसला। जब पहले दिन दाखिला होता है ना स्कूल में तब पढ़ाई जाती पहली किताब, और कौन? आयतुल्ला। कह दो शरह अमसला पढ़ा दिया करें। वो कहेंगे टाइम नहीं है, कह देना कि जोहर से पहले आधा घंटा आप घर पे रहते, पढ़ा दिया कीजिए। गए खड़खटाया इन्होंने, क्या है भैया का? 9 नंबर कमरे की चाबी। अच्छा ला रहा हूँ। लगे कह साहब थोड़ा पढ़ा दिया का, बेटा मेरे पास टाइम नहीं है। कहो आधा घंटा पहले रहते हैं ना घर पे। अच्छा ठीक है जाओ कल से आ जाना। अच्छा अब दर्श चल रहा है। बीवी नाराज हो गई, कह साहब एक आधा घंटा तो बच्चों में रहते तो वो भी पढ़ाने में लग गए। तो देखिए हम लोग तो क्या है ना, लखनऊ से 3 बजे रात को पहुंचे थे सुबह। हाँ भैया बताइए कहाँ तक हुआ था कल, है ना? ये हम लोगों के क्लास इस तरह। लेकिन जो वाकयन पढ़ाने वाले हैं, जो हमने बुजुर्गों को देखा, चाहे 30 साल से पढ़ा रहे हो, चाहे जितनी छोटी किताब हो, जो कल पढ़ाना है रात में खुद पूरा तैयार करते हैं लेक्चर। अब साहब ये चलता रहा, बीवी नाराज हो गई, किताब गायब। अब ये पहुंचे दर्श, कल भाई किताब नहीं मिली, रात मुतालिया नहीं कर सका मैं, एक दिन दो दिन तीन दिन किताब ही नहीं मिल रही। एक दिन आए कहने लगे वो दर्श, कल भाई किताब नहीं मिल रही। अच्छा रुको देख, कहने साहब हम बताएं किताब आपकी कहाँ है? कहाँ है? कहने उस कमरे में जहाँ वो उस दिन में बिस्तर लपेट के रखा जाता है तोशक वगैरह, उसी में अंदर एक लाल थैली में कपड़े की लपेट के उसी में रखी है। खैर वो निकल आने, अच्छा रुको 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 तो बैठो, तो तुम क्या चीज़ हो ये बताओ पहले। अब मेरा दिमाग जो है वो काम कर रहा है। तुमने उस दिन आगे कहा 9 नंबर कमरे की चाबी दे दो, मैंने पलट के नहीं पूछा तुम हो कौन, लाके दे दिया। तुमने कहा साहब आधा घंटा पहले जोर से आप घर रहते हैं उसी में पढ़ा दीजिए। मेरा दिमाग कहाँ था कि मैं पूछता, भाई तुमको कैसे पता? आज तुम कह रहे हो फला जगह किताब, तुम हो क्या भला ये बताओ। कहने साहब हम कुछ नहीं है। अब पूरा किस्सा उसने सुना दिया, फला के बेटे हैं, फला गांव के हैं, ये किस्सा है। कतो कहने वहीं एक साहब मिल गए, दोस्ती हो गई, तो वो बेचारे जो है यहाँ तक ले आए, उन्होंने सब सिखाया था हमको। और उन्होंने कहा था कि मियाँ जब कोई प्रॉब्लम होगी वहाँ मस्जिद मिलेंगे, हमसे बात कर लेना। तो जब कई दिन दर्श नहीं हुआ तो मैंने फिर उनसे कहा कि साहब किताब नहीं मिली, उन्होंने बताया। तो अब ये लड़का जाहिल था, ये तो समझ नहीं पाया। आयतुल्ला किरमानशाही समझ गए कि कहाँ से केस है। कहने लगे तो अब देखो हमने तुमको पढ़ाया है ना उस्ताद हैं? हाँ साहब। हक है मेरा? कहा हाँ साहब। तो अपने दोस्त से, अच्छा ये बताओ कभी तुमने बात की उनसे, नाम नहीं पूछा अपने दोस्त का? कहते पूछा क्यों नहीं? कहते नाम बताया? कहा नाम बताया, क्या नाम बताया? कहा हमने पूछा। कहने लगा हमारा नाम सैयद मेहदी है। अब ये बेचारा तो नहीं पहुंच पाया वाला, तो आमतौर पर सैयद मेहदी सैयद हुसैन नाम होता है। कहने तो एक काम करो अपने दोस्त से बात कर लो हमारे लिए भी, एक दिन हम भी मिल लें। बात क्या करना, चलिए अभी मस्जिद में मिलेंगे, मिला देता हूँ। कहा नहीं नहीं वो तो तुम्हारी दोस्ती है ना तो तुम मिल लेते हो भाई, हमको टाइम लेके बात कर लो। कहा ठीक है हम बात करके आएंगे। दूसरे दिन आए, कहने क्या हुआ शेख हसन, बात किया? कहाँ बात किया, क्या कहा? कहा जाके कह देना कि हमसे टाइम लेने की ज़रूरत नहीं है, ये जिस मंजिल पर था अपनी जहालत के, इसने अपने आप को ठीक कर लिया, हम खुद आ गए इसकी रहनुमाई को। तुम इल्म व कमाल की जिस मंजिल पर हो अपने को ठीक कर लो, टाइम लेने की ज़रूरत नहीं, हम खुद आया करेंगे, है ना? बस
वो हदीस जो मैंने पढ़ी थी हज़रत की हदीस है, इन्ना गैरो मुहमिलीन लिमुराआतिकुम, हम तुम्हारी खबरगीरी से गाफिल नहीं हैं, वला नासीना बिज़िक्रकुम, हम तुमको भूले नहीं हैं। एक दास्तान आ रही थी जहन में, मगर 5 मिनट बचा है अजान को तो बस 2 जुमले, अल्लाहु अकबर। मरहूम आसिद जमालुद्दीन गुलपायगानी रिज़वानुल्लाह अलैह, बहुत अजीम शख्सियत थे, या आगा गुलपायगानी नहीं, जो भी इंतकाल हुआ है वो मोहम्मद रज़ा, उनसे पहले आसिद जमाल गुलपायगानी फरमाते हैं, कुछ रियाजतें ऐसी हैं कि अगर इंसान उन रियाजतों को पूरा कर ले जाए तो करबला के मनाजिर को देख सकता है। फिर कहते हैं मगर कुछ मनाजिर ऐसे हैं कि आदमी चाहे जितनी रियाजत कर ले वो नहीं देख सकता। क्यों? इसलिए कि मोमिन का दिल इतना कवी नहीं है कि उन मनाजिर को देख के बर्दाश्त कर सके। उसके बाद कहते हैं मगर हमारे इमाम जहाँ जाते हैं, जिनकी ज़ियारत को जाते हैं, वहाँ के सारे मसाइब, क्यों? आज सुन के कितने हैं ना आशूर आशूर के दिन बेहोश हो जाते हैं। उस इमाम के कल्ब मुबारक का आलम क्या होगा जिसकी नज़रों में सारा मंजर है। हाँ, एक दो कहते हैं हर शब जुमा हमारे आमाल हजरत की बारगाह में पेश होते हैं, अच्छे हैं खुश होते हैं, आमाल ठीक नहीं है बद्दुआ नहीं देते, गिरिया फरमाते हैं। इसीलिए अगर कोई पूछे ना कि आज पूरी दुनिया में सबसे दुखा हुआ दिल किसका था, सिवाय इमाम के किसी का नाम नहीं लिया जा सकता। जिन लोगों ने ये काम किया खुदा अजर दे। हजरत का एक फिक्रा स्टिकर भी बना के बांटा लोगों ने, वाला अब किया न अलैक, वाला अब किया न लक बदल दमू दमन, ए जद अगर रोते रोते आंखें खुश्क हो जाएंगी तो खून रोऊंगा रोना। बस इस तसव्वुर के साथ 2 मिनट सुन लीजिए कि हम आप सुनते हैं इमाम की निगाहों में वो सारे मनाजिर हैं। अच्छा हमको आपको तो नहीं पता ना कि शाहजादी की कब्र मुबारक वाकयन कहाँ है, लेकिन इमाम को तो पता है ना कि इमाम की कब्र मुबारक कहाँ है। अब अगर इस बात को आगा जमालुद्दीन गुलपायगानी की माना जाए कि जहाँ जाते हैं वहाँ के मनाजिर सामने हैं, तो फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के कब्र मुबारक पर जाते होंगे तो उनकी नज़रों में सारा मंजर ये आग लाई गई, ये लकड़ी लाई गई, ये इसी कमबख्त ने पुकारा अली को घर से बाहर निकालो वरना हम घर में आग लगा देंगे। बीबी ने फरमाया उस घर को आग लगा दोगे जिसमें तुम्हारे नबी के छोटे छोटे बच्चे हैं। एक शख्स कहता है व इन हुआ करे, और सिर्फ धमकी नहीं दी गई, कहा नहीं गया, तारीख कहती है घर में आग लगा दी गई। जब दरवाजे का कुछ हिस्सा जल चुका एक शख्स तेजी से आया, जोर से अपने पैरों से ऐसा धक्का मारा, दरवाजा अपनी जगह से उखड़ा और आन के बीबी के सीने पे लगा। पीछे दीवार सामने से दरवाजा, कुछ देर तक दबाए रखा, ये लोग घर में दाखिल हो गए। बीबी जैसे इधर वो दीवार के दरमियान से निकल पाई, कहते आन के अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह के सामने सीना सिपर हो गए। कहते में एक शख्स के हाथ में कोड़ा था, कुनफुस नाम था, कुनफुस घोड़ा लिया, इतनी जोर से बीबी के बाजू पे मारा लिपट गया।
तारीख कहती है बीबी का बाजू स्याह हो गया, बास तारीखों में है हत्ता का दम लज फोड़े टाइप का हो गया, जो मरते दम तक ठीक नहीं हुआ। एक और दूसरी रिवायत, जैसे ही दरो दीवार से निकल पाई अपना दर्द भूल गई, आन के अमीरुल मोमिनीन के सामने सीना से पर हो गई, कहते एक शख्स ने तलवार निकाल ली। तलवार के दस्ते से इतनी जोर से बीबी के शिकम मुबारक पर सर्व लगाई कि बीबी की चीख निकल पड़ी, या फिज्जत खुदीनी लकद सकतत फी वाशाय माफी आशाय, फिज्जा मुझे पकड़ लो, फिज्जा मुझे सहारा दे दो, मेरा बच्चा मर गया। उधर से मौला की आवाज आई, या फिज्जत अदर की मौला तकी, ए फिज्जा दौड़ो अपनी बीवी की खबर। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. मैं भी पढ़ता हूँ, दो मिनट बाकी है अजान में, तो जब तक पढ़ लेते हैं मरहूमा के ईसाले सवाब की नीयत से। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.